ये बॉबिन है। मतलब जो भी काम होता है ना एकदम बिल्कुल हाईटेक तरीके से होता है। ये देखिए फिट हो गया, एक बॉबिन हम फिट कर दिए। ये एक बॉबिन इधर लगेगा और एक बॉबिन इधर लगेगा, देखें। ओ ऐसे फिट होगा। हाँ ये इसका पिन, अच्छा यहाँ पिन बना हुआ है। फिट कर ही के छोड़ेंगे भाई, ऐसा कैसे है कि हमसे फिट नहीं होगा। ये 2 पिन में किया। अब एक हाथ से कैमरा पकड़ना है, दूसरा ये लो, ये बॉबिन हमने फिट कर दिया। अब ये बॉबिन जाएगा मशीन में। कैसे जाएगा?